ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵੇਖੇ ਸੰਗਤਾਂ, ਦੇਖੋ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਦੀਵੇ ਜਗਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਠਾਠਾ ਮਾਰਦਾ ਇਕੱਠ, ਦੀਪਮਾਲਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਸੰਗਤਾਂ ਆਪਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਦੀਪਮਾਲਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੇਖੋ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠ ਦੇਖੋ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਕਮਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਜੀ, ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਸਮੇਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਰੀਗਨ ਰੋਡ ਬ੍ਰੰਟਨ ਤੋਂ ਅਤੇ ਸਵਾਗਤ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ। ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿਨ, ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆਪ ਦਾ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਹੁਣ ਹਮ ਅੱਗੇ ਪਹੁੰਚਣ, ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਖਾਸੀ ਰਾਜ ਲਗਾਤਾਰ ਸੰਗਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਔਰ ਲਗਾ ਦੀ ਰਹੇ, ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਵੀ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਾਮ ਹੋਏਗੀ ਉਵੇਂ ਹੋਰ ਸੰਗਤ ਉੱਥੇ ਆਏਗੀ ਔਰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੇਗੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ। ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਤਰਫੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਦਾ, ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਰੱਖਣ ਦਾ ਸਮਾਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਜੋੜਾ ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਨਜ਼ਾਰਾ, ਔਰ ਲਾਈਟਿੰਗ ਵੀ ਅੱਛੀ, ਔਰ ਪਬਲਿਕ ਵੀ ਸੰਗਤ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਔਰ ਸੱਜਣ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਕਰੋ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਈ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਦੇਖੋ ਠਾਠਾ ਮਾਰਦਾ ਇਕੱਠ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ ਸੰਗਤ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਅੰਦਰ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਕੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਿਸਟਮ ਆ, ਥਾਲੀਆਂ 'ਚ ਲੰਗਰ ਪੈਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਲੰਗਰ ਵੀ ਵਰਤਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੰਗਤ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਲੰਗਰ ਲੈ ਕੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਸੰਗਤ ਦਾ ਠਾਠਾ ਮਾਰਦਾ ਇਕੱਠ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਜੀ। ਲਾਈਨਅਪ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਲਾਈਨਅਪ ਤਾਂ ਸਵੇਰ ਦਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਫਰੰਟ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਆ ਅਤੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੱਕ ਜੋੜੇ ਕਰ, ਹਾਂਜੀ ਪਿੱਛੇ ਤੱਕ ਸੰਗਤ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਆਪਣੇ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਰਿਫਰੈਂਡਮ ਦੇ ਇੱਥੇ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਇੱਧਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਵਾਉਂਦੇ। ਬੱਡ ਜੋਦਾ ਬਹੁ ਪਰ ਉਪਕਾਰ, ਐਸੋ ਮੋਹਿਤਾਰੇ ਰੂਪ ਦਿਖਾਵਣ ਬਾਦ ਗੁਰੂ ਬਿਨ ਮੁਕਤ ਨਾ ਪਾਵੈ। ਗੁਰਦਾਤਾ ਜੁਗੋ ਵਿਰਾਜਮਾਨ, ਸੁਰਤੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆਨ ਦੇ ਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਸਤਿ ਬੈਠੇ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ ਗੁਰੂ ਸਵਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋ ਆਓ ਆਪ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਾਵਨ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦੇ ਨਾਲ ਮਹਾਰਾਜੀਆਂ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਵਾਸਤੇ ਘੁਮਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਹੀ ਸਜੇ ਹੋਏ ਮਾਨ ਨਾਲ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸੇਵਾ ਕਰ। ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹਨ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਮਸ਼ੀਨੀ ਲੱਗੀਆਂ
ਜੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਫੁੱਲ ਕੇ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਦੇਖੋ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬਣ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਲੱਗੇ ਸੇਵਾ ਕਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਬਣ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਹੁਣ ਜੀਓ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਆਉਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਜੀਓ ਚੈਨਲ ਸਰਚ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਹੋਰ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਆ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦੇਖ ਦੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸਫਲ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਕਰੇ ਚਿੱਤ ਲਾਏ ਔਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਹੀ ਹਮਾਰੀ ਬਹਿਨੇ ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਹਮਾਰੀ बड़ी बुजुर्ग जो कि कर रही सेवा इस गुरु के लंगर की और गुरु घर में लगातार सेवाओं का दौर जारी देख सकते हैं आप लंगर पकाते हुए हमारे सारे श्रद्धालु सिख संगत काफ़ी लोग यहां पर इस वक्त कर रहे हैं अपनी सेवा आप देख सकते हैं खीर के लंगर भी तैयार किए जा रहे हैं साथ में दाल कड़ी और थैंक यू सो मच इन सारे सेवादारों का भी जो कि बहुत मेहनत के साथ बहुत श्रद्धा के साथ अपने गुरु के लंगर को तैयार कर रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ा कट यहाँ पर आपको दिखाई देगा आज दिवाली का और बंदी दिवस छोड़ दिवस का खूबसूरत मौका है ये तो सारे ही श्रद्धालु आप देख सकते हैं लगे हुए हैं जी दिल से और हमारा एक छोटा सा प्रयास कि आपको दिखाएं गुरु घर की ये किचन जिसमें लगे हुए सारे श्रद्धालु बड़ी श्रद्धा के साथ ये मशीन के साथ पेड़े बनाते हुए और इसके बना रहे हैं ये प्रसादे काफ़ी फूले हुए काफ़ी एक साइज की आपको रोटी भी मिलेंगी और गुरु घर के सारे ही प्रबंधकों का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि बहुत ही अच्छा प्रबंध इन लोगों का और ये आटा गूंदने की मशीन आप देख सकते हैं जो कि लगातार आटा गूंद रहे हैं इससे और एक बहुत अच्छी बात कि गुरुद्वारे घरों में लाखों बच्चे जो कि हमारे इंडिया से या और कंट्रियों से आते हैं तो उनका एक बहुत बड़ा सहारा होता है वो गुरुद्वारा ही होता है इसमें कोई शक वाली बात नहीं है गुरुद्वारे में 6 बजे से लेकर रात के 9 बजे तक गुरु का लंगर की अटूट सेवा यहाँ पर चलती रहती है और हज़ारों बच्चे यहाँ पर गुरुद्वारे साहब में आते हैं लंगर भी छकते हैं सेवा भी करते हैं उनको भी दिल से सलूट है और पूरी गुरुद्वारा प्रबंधक टीम का एक बार मैं फिर से शुक्रगुजार हूँ दिल से कि बहुत अच्छा इंतजाम है लोगों का आज दिवाली भी है और बंदी छोड़ दिवस भी मनाया जा रहा है गुरुद्वारे साहब में बड़ी धूमधाम से लेकिन किराड़ा कंट्री में आज छुट्टी नहीं है वर्किंग डे है लेकिन श्रद्धालुओं का गुरुद्वारे साहब में सुबह से ही आने का सिलसिला लगातार जारी है जितने भी इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं जिनकी भी छुट्टी हैं वो भी लगातार आ रहे हैं यहाँ पर और गुरु का लंगर भी आप देख सकते हो ये पैक किया जा रहा है ताकि उनको दिया जा सके काफ़ी मात्रा में बहुत अच्छा इंतजाम यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी पैकिंग कर रहे हैं उसमें दाल चावल कड़ी प्रसादा खीर और मिठाई हर चीज़ पैक करके आप देख सकते हो सारे बच्चे जो कि स्टूडेंट भी हैं काफ़ी सेवा करते हुए और ये सभी स्टूडेंट लगे हुए हैं जी पैकिंग करने गुरु के लंगर की काफ़ी दिल से क्योंकि बहुत सारी संगतें बहुत सारे श्रद्धालु लगातार गुरुद्वारे साहब में आ रहे हैं सबको प्रसाद दिया जा रहा है लंगर के रूप में और ये हमारे बुजुर्ग और इनका मुस्कुराता हुआ चेहरा देख कर आपका भी दिल खुश हो जाएगा और ये देख सकते हैं कितना अच्छा इंतजाम यहाँ पर और यहाँ के जो श्रद्धालु हैं उनको भी दिल से सलूट है यार कोई जल्दबाजी कोई हड़बड़ी नहीं एक एक करके आ रहे हैं गुरु का लंगर यहाँ पैक है सबको दिया जा रहा है कि आप लीजिए आराम से वो बाहर एग्जिट कर जाते हैं कोई भागा दौड़ी नहीं कोई हड़बड़ी नहीं कोई जल्दबाजी नहीं ये एक बहुत अच्छी चीज़ मुझे दिखाई दी है यहाँ पर तो मैं जरूर सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा पला और गुरुद्वारे साहब के बाहर दीप माला जी हाँ मोमबत्तियाँ और दीवले गुरुद्वारे साहब का बहुत ही खूबसूरत दृश्य है और दिल से दुआ कि आप सबके जीवन में भी ऐसी प्रकाश रहे और दिल से दुआ आप देश में हों परदेश में हों भगवान आपको हमेशा कामयाब करे और ये केसी निशान झूलते हुए गुरुद्वारे साहब के पार का खूबसूरत दृश्य है फॉल का भी सीजन इस वक्त इसका संकेत कि जल्दी ठंड आने वाली है कनाडा कंट्री में अगले महीने से स्नो भी शुरू होगी और गुरुद्वारा सिख संगत ब्रह्मटन और ये जी गुरुद्वारे साहब की पार्किंग जो कि काफ़ी बड़ी है लेकिन पूरी तरह भरी हुई है एक भी गाड़ी रखने की जगह यहाँ पर नज़र नहीं आएगी आपको बल्कि आसपास की बहुत सारी जगह जहाँ पर गाड़ियाँ लोगों ने खड़ी की हुई हैं और गुरुद्वारे में जाकर दर्शन कर रहे हैं और श्रद्धालुओं का गुरुद्वारे साहब में आने का सिलसिला लगातार जारी है आज बस सर्विस बहुत अच्छी है उनका भी स्पेशल थैंक कि बहुत सारी बसें उन्होंने चलाई हुई जो श्रद्धालु लोग गुरुद्वारे साहब में आना चाहें आज बंदी दिवस छोड़ और हैप्पी दिवाली के मौके पर तो आ सकें तो इनके लिए भी स्पेशल थैंक और एक स्पेशल रिक्वेस्ट कि आप सब लोगों से इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें
क्योंकि गुरुद्वारे साहब में आने के लिए बहुत सारे लोग इस सड़क का इस्तेमाल करते हैं जो गुरुद्वारे के सामने हैं, और वो गलत तरीके से सड़क को क्रॉस करने की कोशिश करते हैं, जबकि कि काफ़ी ट्रैफिक रहता है सड़क पर। या तो वो जेब्रा क्रॉसिंग का यूज करें, और या रोड पर बिल्कुल ट्रैफिक ना हो, तभी आप बहुत ही केयर से, बहुत ही चौकस होकर रोड को क्रॉस करने की कोशिश करें। लेकिन ज़्यादा बेहतर होगा कि आप जेब्रा क्रॉसिंग का यूज करें, और मोबाइल फ़ोन का यूज आप जब भी आप रोड क्रॉस करें बिल्कुल ना करें। हाथ जोड़ के मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। थैंक यू सो मच हमारी वीडियो देखने के लिए, और एक रिक्वेस्ट कि प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट, प्रेस बेल आइकॉन। फिलहाल वक्त है आपसे विदा लेने का, मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, हैप्पी दिवाली, हैप्पी बंदी दिवस छोड़, आप सबको बहुत बहुत मुबारक, जियो। नानक नाम जहाज है चढ़े सो तरे पार, जो श्रद्धा कर सेंदे गुरु पार उतारन हार।